दोस्तों नमस्कार। राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा 2022 की टाइपिंग टेस्ट की डेट घोषित कर दी गई है। दोस्तों हाईकोर्ट ने नोटिफिकेशन जारी किया है 27/5/2022 को। इसमें बताया गया है कि 5 जुलाई से 7 जुलाई तक यानी कि 3 दिन हाईकोर्ट एलडीसी की टाइपिंग टेस्ट आयोजित करवाया जाएगा। तो सभी अभ्यर्थी अपनी तैयारी करते रहें, पूरा फोकस टाइपिंग पे लगाएं क्योंकि अभी ये लगभग 1 महीने का समय बचा है। इसमें डेली 6 से 7 घंटे प्रैक्टिस करके बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं और एक ये सुनहरा मौका है। तो सभी अभ्यर्थी अपना पूरा फोकस टाइपिंग पे लगाएं। धन्यवाद।